हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं तैयार होने लगी हूँ स्कूल के लिए और यहाँ पे शिवू जो है वो उठ गया है। और देखो मैं खाना खा रही थी और मेरे से ले लिया है उड़ते उड़ते ही। और फिर हमने स्कूल में मिलजुल कर सबने किया स्कूल का काम। और ये था जो बच्चों को हॉलीडेज होमवर्क मिला था उनका उन्होंने प्रेजेंटेशन दिया कि उन्होंने कैसे काम किया। सबको बहुत एक्साइटमेंट थी अपने अपने मॉडल्स दिखाने की। और फिर घर आके हम दोनों ने की बहुत सारी मस्ती। और ये यहाँ पे डांस कर रहा है। यहाँ पे ये डायपर अब काम नहीं आ रहा तो चल सिर पे सही। सोना लुक स्ट्रेट। शिवा सोना सोना इज रेडी। ये देखो सेम टू सेम सोना बन गया। अब सोना का रिएक्शन देखेंगे, ठीक है? वाह कितने ध्यान से देख और अभी हो गई है शाम तो मेरे को आज बहुत ज़्यादा कोल्ड हो गया है तो उसके लिए मैं जो है वो दवाई का यूज़ नहीं करती हूँ। उसके लिए हमारे घर में विक्स लगी हुई, मैं दिखाती हूँ उसी को कैसे यूज़ करती हूँ। ये सही में इनहेलर का काम करती है। इसके बाद भी मुझे संतुष्टि नहीं मिली थी तो मैं यहाँ पे उतार रही हूँ तुलसी। थोड़ी सी मैंने तुलसी ली, थोड़ा सा मैंने जंगली पुदीना और दूसरा वाला पुदीना दोनों ले लिए हैं। और मैंने सोचा कि इसकी मैं चाय बना के पीती हूँ। तो यहाँ डालिया मैंने थोड़ा सा पानी और पानी में मैं डालूँगी पुदीना और तुलसी जो मैंने ली थी। और थोड़े से मैंने डालने हैं यहाँ पे काले मिर्च जो है वो डालने हैं पीस कर। और ये थोड़ा सा काढ़ा सा बन गया है जो मैं शिवू के लिए पहले काढ़ा निकाल लूँगी, खुद इसकी चाय पीऊँगी। शिवू के लिए निकाला है थोड़ा सा काढ़ा और अपने लिए बन गई मेरी चाय। और मैंने डाली चाय पीने के लिए और अपने साथ ऐसा हो सकता है मेरे साथ 2-3 जने ना पिए तो उनके लिए भी डल रही है चाय। शिवू तो मज़े से पी रहा है, मज़े से। कहाँ कभी बोलता कोली में पीना है, कभी कप में पीना है, कभी इसमें कभी उसमें, ऐसे कर करके थोड़ा बहुत पी लिया शिवू ने। और मैंने पी लिया अपनी चाय। तो आज मेरे को जुकाम है, खाना खाया अभी हमने। और यहाँ पे मैंने ले लिया आधा गिलास दूध, थोड़ी सी डाली है चीनी और अभी मैं डालूंगी इसमें पानी। एक्चुअली ये जो मेरे को कोल्ड हुआ ना ये गर्मी की वजह से हुआ है। तो ये पानी प्लस दूध जब हम डालते हैं तो ये जो है वो ठंडा हो जाता है, उसकी तासीर जो है वो ठंडी हो जाती है। यहाँ पे मैं पिला रही हूँ शिवू को दूध जो है वो बड़े ड्रामे कर करके, किसी के बहाने लगा लगा के। कौन पिएगा दूध? किसने पिया? मैंने पी लिया। ओहो मम्मा, शिवू को दूध पी लिया। ठीक है, फिर से अब कौन पिएगा? किसने पिया? मासी दूध भी आती मासी। मासी इशारे कर रही
है मम्मा साइड? शिवू ने दिया था? पक्का प्रॉमिस? ये किसने दिया? और यहाँ आज घर जो है वो जगमगा रहा है क्योंकि यहाँ पे जगराता है और शिवू हमारा यहीं पे डांस कर रहा है। वहाँ पे गाने लगे हुए हैं, जगराता स्टार्ट हो चुका है शायद। शिवू तो देखना। तो ये था आज का व्लॉग, ये थी हमारी दिनचर्या। तो आपको ये व्लॉग कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और मैं वीडियो को यहीं पे खत्म कर रही हूँ, विराम दे रही हूँ। कल मिलेंगे, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। कल तो कोशिश करूंगी डालने की। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए जिन्होंने नहीं किया, और बाकियों से करवाइए। बाय बाय।